हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल राजस्थानी स्वाद। आज हम बनाएंगे मटर पनीर की सब्ज़ी। इसके लिए देखिए, मैंने सबसे पहले मिर्ची, लहसुन, प्याज और अदरक को बारीक चॉप्ड कर लिया है और टमाटर को मैंने हल्की सिम गैस करके सेक लिया है। फ्रोज़न मटर को पानी में डाल दिया है और पनीर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसके अलावा मैंने जो ये मिर्ची, लहसुन, प्याज और इनको थोड़ा सा हल्का सा तेल में भून लेंगे। हम थोड़ी देर के लिए इनको 1-2 मिनट के लिए तेल में गरम करके इनको भूनेंगे और फिर हम इनको मिक्सी में पीसेंगे। ये टमाटर के मैंने छिलके हटा लिए हैं और अब हम इनको वापस इसमें डाल के अपने मिक्सी जार में डाल के इनको हम थोड़ा सा पीस लेंगे। टमाटर को पहले सेक कर उनके छिलके उतार लेने चाहिए ताकि वो छिलके बीच में मुंह में ना आए। अब मैंने वापस से एक कढ़ाई में 1 चम्मच तेल ले लिया है। तेल को गरम करके मैंने इसमें 2 लौंग, 2 काली मिर्ची और तेज़ पत्ता डाल दिया है। अब मैं इसके अंदर जो मैंने लहसुन, प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट बनाया था, जो हमने फ्राई करके अलग से निकाला था, उसको हम इसमें डाल देंगे और इसको हम 1-2 मिनट के लिए पकाएंगे। 1-2 मिनट पकाने के बाद हम इसके अंदर जो हमने टमाटर को सेक कर उसके छिलके हटा लिए थे, उसको भी मिक्सी में पीस लेंगे और वो डाल देंगे इसके अंदर। देखिए, ये टमाटर का पेस्ट मैंने डाल दिया है मैं इसके अंदर। अब मैंने एक कटोरी के अंदर सूखे मसाले, जो कि मिर्ची, नमक, हल्दी, धनिया, इसको आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और मैंने अलग से एक कटोरी में घोलकर इसमें डाल दिया है, इस मसाले में डाल दिया है ताकि इनको अच्छा से इनका फ्लेवर आए। पर यहाँ पर आप गैस को बहुत धीमे ही चलाइए ताकि एकदम मसाले जले नहीं और सारे मसाले धीमे धीमे पके। तो आप इसमें सारे मसाले हम डाल देंगे। ये देखिए, मैंने इसमें सारे मसाले मैं अब डाल दूँगी थोड़ी देर में। जब तक हमारा ये मसाला पकता है, हम अलग से जो हमने पनीर को बारीक बारीक स्लाइस में काट लिया था, उसमें अब मैं अलग से देखिए मिर्ची, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और नमक मैं पहले से लगा के रख दिया है मैंने, ताकि उनका फ्लेवर उस पनीर में आ जाए। तो हम अलग से एक प्लेट में लेकर उसमें मसाले लगा लेते हैं सब। और हम पहले से जब हमने सब्ज़ी बनाना शुरू करा था तभी मैंने ये पहले रख दिया था। अब मेरा देखिए मसाला पक चुका है, तो अब मैं इसके अंदर जो मैंने सब मसाले लगा के पनीर रखा है, वो पनीर भी मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए, ये पनीर मैंने इसमें डाल दिया है। इसमें केवल मिर्ची, हल्दी और नमक ही डाला है मैंने। नमक हल्का ही डालें क्योंकि हमने सब्ज़ी में भी डाला है। और अब आप इसमें मटर भी डाल दीजिए। मैंने दोनों चीज़ साथ में डाली है क्योंकि ये फ्रोज़न मटर है, जल्दी ही बन जाते हैं। ये अलग से देखिए मैंने गर्म पानी किया है, मैं ठंडा पानी नहीं डालूँगी सब्ज़ी के अंदर। अब ये 2-4 मिनट हो गए इसको पकते हुए। अब मैंने गर्म पानी करके इसमें डाल दिया है। इसकी कंसिस्टेंसी आप जैसे चाहते हैं पानी की, सब्ज़ी की, उस तरह से रखिए। ये देखिए, अब मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल दूँगी, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। और अब आप इसको पकाइए बहुत अच्छे से धीमे धीमे। देखिए, शाही पनीर, मटर पनीर की सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है और ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी होती है। देखिए, ये मेरी मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार है बिल्कुल। आप इसे खाइए, इस मेथड से ज़रूर बना के देखिए, बहुत अच्छी बनती है। लीजिए, गर्मा गर्म मटर पनीर की सब्ज़ी तैयार है, जिसको देखते ही मुंह में पानी आ जाए। इस रक्षाबंधन में मटर पनीर की सब्ज़ी बनाइए, मेरे इस मेथड से बना के देखिए, आप उंगलियां चाटते ही रह जाएंगे। तो दोस्तों, ये रहा मेरा आज मटर पनीर की सब्ज़ी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।